जय भगवान। अभी हम जो कर रहे हैं उसका नाम है साइनस सर्कल। जिनको जिनको साइनस की तकलीफ होती है, साइनोसाइटिस बोला जाता है, जिनको हमेशा सर्दी जुकाम होता है, उसके लिए ये साइनस सर्कल करना होता है। ये 5 बार करना है, एक बार सुबह, एक बार शाम को। अंगूठे का ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन हमारे चेहरे पे टच होना चाहिए। एक तो पहले नमस्कार पोस्चर किया मैंने, तो यहाँ बराबर मेरे अंगूठे आ गए हैं। फिर मैंने उसको स्लाइड करते हुए नीचे गई, नीचे जाके गाल की हड्डियों के नीचे से ऊपर लगा, जहाँ यहाँ आईब्रो के पास में आता है। फिर मैंने, हम बचपन में ऐसे चिढ़ाते थे ना, ऐसे आपके हाथ की उंगलियों का पोस्चर होना चाहिए, ताकि आपका अंगूठे का बीच वाला पोर्शन ही वहाँ टच है। और ये हो गया एक सर्कल। ऐसे ही आपने 5 सर्कल करने होते हैं और इसको बोलते हैं साइनस सर्कल। इसमें एक ही ध्यान रखना होता है, अंगूठे का जो बीच वाला पोर्शन है वही टच होना जरूरी होता है। तो इसे रोज रोज आप करेंगे साइनस सर्कल, सुबह का 5 बार, शाम को 5 बार, तो आपका साइनोसाइटिस का कोल्ड जो होता है, कभी कभी हमारा नाक चुकअप हो जाता है और हम सही ढंग से सांस नहीं ले पाते हैं, ऐसे कंडीशन में भी ये साइनस सर्कल अच्छे से काम करता है। साइनस सर्कल करते रहिए और स्वस्थ रहिए। जय भगवान। बंदा